try these questions quickly. Done? Those who are studying at home, you can pause, do the question and then see. Pehla question kya tha batao? What was the first question? We'll quickly try this on annuity and annuity due. 10-year annuity, 5,000, 6%. Achha, monthly annuity. Calculate the PV and FV of a 10-year monthly annuity. So first of all, your cash flows times 0, 1 month, 2 month, up to 120th month. Correct? It's a monthly annuity of 5,000. So every month you're going to get 5,000. So either I'm getting 555 this way, which is the first part of the question, assuming that it's an annuity, it's an ordinary annuity question. Or the second part of the question is that it's annuity due, so 555 from here. These are the two ways in which the question has to be done. Now the question is clearly telling you it is 6% monthly compounding rate, right? Now what if the cash flow is at the beginning or the end? So very simple question. The only catch or what I wanted to show you is N is not equal to 10 years. N is equal to 120. N is a number of periods. In 10 year, if the cash flow, how many times 5,000 is happening? 10 times or 120 times? 120 times, because it's 12 times every year. It is 120 times. N is a number of time periods. N is a number of cash flows. Right? I by Y kya hai? What is the rate? It is a rate per period. Her period ka rate kya hai? 6% is the monthly compounding rate. So what is it? It's 6 divided by 12, which is 0.5. 0.5% hai, ya 0.005 hai, but what do you enter in the calculator? 0.5, not 0.005, because the calculator knows ki I by Y rate hai. 8 hota to 8 dalte na, 0.08 nahi dalte. To 0.5% hai, to 0.5 dalenge, 0.005 nahi dalenge. Your PMT is equal to 5,000. All we need to do is compute PV. Answer kitna hai batao? 4,50,367.26. That is the present value. अब future value निकालने के लिए या तो इसको zero करके PV zero करके compute FV करो, या फिर this into 1.005 to the power 120 will also give you the same answer. Either you do PV zero compute FV, or you do this PV into 1.005 to the power 120. Both will have the same answer, which is 19,396.73. That's the answer. Okay. किसी का गलत आंसर आया तो प्लीज वापस रिकैलकुलेट करके चेक करना, यू गेट दिस. Multiple people are giving the same answer. So ये हो गया, if the annuity is an ordinary annuity. Annuity due में क्या करना होगा? Annuity due में this into 1.005 होगा, क्योंकि ये 0 year है, ये 10 year है. तो आपका जो cash flow है वो 10 year 1 month पे है या 11th year पे है? 10 year 1 month और 11th year. What is the ending time period? मतलब एक तो अपने को पता है कि cash flows यहां से नहीं start हो करके यहां से start हो रहा है, तो PV तो same date पे आएगा. FV कहां पे आएगा? 10 year पे आएगा या 121 month पे आएगा या 11th year पे आएगा? 10th year पे ही आएगा. वो 10 year 1 month पे नहीं आएगा. 10 year 1 month बोला था ना तुम शायद? कौन बोला था? एक जन तो बोला था, तुम ही तो बोला था. 10 year 1 month पे नहीं आएगा, 10 year पे ही आएगा FV. तुम्हारा cash flow, जो last cash flow है वो 119 month पे खत्म हो जाएगा. This is the last cash flow. यहाँ cash flow नहीं होगा. पहले cash flow क्या था? 1 से 120 तक. अब cash flow 0 से 119 तक है. पहले cash flow 1 से लेकर 120 month तक था, अभी कैश फ्लो 0 से 119 मंथ तक है. तो या तो तुम्हारा ये जो पीवी और एफवी है दोनों को इनटू 1.005 कर दो. 1.06 मत कर देना प्लीज, ये सब सारा मिस्टेक मत करना. दिस इनटू 1.005 कर दो. यू कैन डू दिस. करेक्ट? अच्छा,
दूसरा तरीका बिगिनिंग मोड, सेकेंड एंड पीएमटी, सेकेंड एंटर, बीजीएन मोड सेट करके एग्जैक्टली सेम प्रोसेस करना है। एन तभी भी 120 डलेगा, सब चीज सेम है, यू जस्ट डू नॉट हैव टू डू दिस 1+R 1+R वगैरह, ये सब नहीं करना होगा, ये इन टू 1.005 नहीं करना होगा। यू कैन यूज अ बीजीएन मोड, सेकेंड पीएमटी, सेकेंड एंटर, बट डू नॉट फॉरगेट टू रिमूव द बीजीएन मोड, ये याद रखना है। दिस इज ऑल्सो फाइन, एंड मेक श्योर तुम लोग अभी प्रैक्टिस कर रहे हो, मेक श्योर कि इसको बीजीएन मोड से भी सेम आंसर निकाल के टैली करो, प्रैक्टिस जरूरी है, जस्ट दिमाग में कि हाँ ऐसे हो जाएगा करके मत छोड़ो। टेल मी इज दिस क्लियर टिल हियर? वो प्रैक्टिस लाना होगा कि पीवी को वापस जीरो करना है, फिर एफवी कैलकुलेट करना है, दिस दीज थिंग्स विल कम विद प्रैक्टिस। देयर इज अनदर वे आई कैन डू इट एक्चुअली, एक और तरीका क्या है पता है, मैं एंडिंग वो मैं बताना भूल गया एक्चुअली जब मैं एन्युइटी के मेथड्स करा रहा था। सोच के देखो एक बार, आई कैन टेक एन इक्वल टू 119, कंप्यूट पीवी एंड आई कैन सिंपली ऐड अ 5000, लेट्स सी हाउ मेनी ऑफ यू आर गेटिंग दिस। ओनली फॉर पीवी, करेक्ट, बट पीवी निकल गया, फिर एफ ही निकाल दो। एफवी के लिए यही करना होगा, एफवी जो तुम्हारा नॉर्मल मोड से निकला उसको इनटू 1+R करना पड़ेगा। व्हाट इज हैपनिंग एनुइटी व्यू में, आपका कैश फ्लोज यहां से लेकर यहां तक है, तो जो पीवी निकल के आएगा इफ आई यूज द एंडिंग मोड, तो पीवी यहां आ रहा है उसको मेरे को 1+R करना होगा, एफवी यहां आ रहा है उसको मेरे को 1+R करना होगा, दिस इज फाइन। अगर बीजीएन मोड यूज करते तो कुछ नहीं करना होगा, और बीजीएन मोड में प्लीज मत बोलना कि एन इक्वल टू 119 डालना है, एन इक्वल टू 120 ही डालना है, 120 टाइम्स कैश फ्लो हो रहा है, 5000 डॉलर्स कितनी बार मिल रहा है, 120 टाइम्स मिल रहा है ना, तो एन इक्वल टू 120 ही जाएगा। हाँ, इट्स जस्ट दैट इंस्टेड ऑफ गेटिंग इट एट 1234 120, आई एम गोइंग टू गेट इट एट 0 1 2 3 4 करके 119 तक, इंस्टेड ऑफ 120th मंथ का एंड पे आई एम गेटिंग 120th मंथ का बिगिनिंग में, बिगिनिंग ऑफ 120th मंथ इज 119, यही खाली डिफरेंस है। अभी उसका ही एग्जाम्पल पहले करा देता हूँ, उस समय ऐड करना भूल गया था, उसमें ऐड कर देना, वहीं पे डाल देना इसको भी। ये जो अपना क्वेश्चन था ना, व्हाट आई कैन डू इज आई कैन टेक एन इक्वल टू 4, आई बाय वाई इक्वल टू 8, पीएमटी 100, कंप्यूट पीवी, दिस पीवी इज गोइंग टू गिव मी ये 100s का वैल्यू आज के दिन, और प्लस ये अलग से 100 कर लेंगे, ये भी कर सकते हैं। टाइमलाइन बनाओ, उसके बाद में इट्स जस्ट लाइक अ पजल, यू डू व्हाटएवर यू फील लाइक, देयर आर मल्टीपल वेज ऑफ डूइंग द क्वेश्चन। एफवी में ये लॉजिक अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि एफवी में इसको छोड़ दोगे तो यहां तक का वैल्यू आएगा, फिर इसको यहां ले जाके फिर ये 100 जोड़ो, उसको जोड़ करके वापस यहां लेके जाना पड़ेगा, कोई पॉइंट नहीं है एफवी में। बट पीवी में आई कैन टेक एन इक्वल टू 4, कैलकुलेट द पीवी ऑफ ऑल दिस एंड प्लस दिस, और ये प्लस दिस क्यों कर सकते हैं, बिकॉज यहां का कैश फ्लो का आज का वैल्यू इज इक्वल टू द सेम थिंग। बोलो, गेटिंग इट? सो एन इक्वल टू 4 को यूज करके भी उसका पीवी लेके फिर एक अलग से 100 जोड़ सकते हैं। गॉट इट? सो ये सब, और देर आर मल्टीपल वेज ऑफ गेटिंग टू द सेम आंसर, यू विल लर्न, यू विल एज यू प्रैक्टिस, एज यू सॉल्व डिफरेंट क्वेश्चन, यू विल गेट देयर। बट इज दिस ओके टिल हियर? इज दिस क्वेश्चन एब्सोल्यूटली फाइन, एंडिंग एंड ऑर्डिनरी एन्युइटी बोथ क्लियर यहां तक? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था? कैलकुलेट पीवी इफ आई रिसीव $1000 एवरी ईयर फॉर 10 टाइम्स स्टार्टिंग टुडे। स्टार्टिंग टुडे, हाँ आज से मिलना शुरू हो गया है, और 10 बारी मेरे को 1000 मिल रहा है एवरी ईयर, एंड 1500 फॉर द नेक्स्ट 5 टाइम्स। द रेट गिवन इज 7%, इफ नथिंग इज मेंशन वी ऑलवेज वील अज्यूम कंपाउंडेड एनुअली है। अब कुछ एक आधे क्वेश्चन हो सकते हैं वेर इन अ मंथली, आई गॉट डिस्ट्रैक्टेड, सी हाथ तो रख यार, यॉर्निंग इन द क्लास, कितना बजे सोया मैंने? 4 बजे। आई एम थिंकिंग वेदर शुड आई सर्मन लाइक अ लाइक योर फादर और समथिंग और नॉट। बचपन में हम लोग को भी सुनने मिलता ही था, बट सो आई फील दैट यू नो इट्स जस्ट दैट
जल्दी उठो जल्दी उठो, बट क्यों जल्दी उठो, द लॉजिक वॉज नॉट कम्युनिकेटेड. सो आई विश आई हैड रिसीव मच मोर लॉजिक अर्लियर, सो दैट आई वुड हैव स्टार्टेड फॉलोइंग बेटर हैबिट्स एंड बेटर थिंग्स टू डू. सो यू यू विल अंडरस्टैंड, यू रीड अ लिटिल बिट, यू विल अंडरस्टैंड द स्लीप साइकिल्स एंड द लॉजिक एंड एवरी थिंग, बिकॉज इट्स बायोलॉजी एंड यू कांट से दैट आई एम नॉट अ मॉर्निंग पर्सन. सो दैट्स इलॉजिकल, दैट्स अनदर दिस थिंग. और उसमें प्रॉब्लम क्या है, अभी एक कोई बेवकूफ़ का मैंने एक वीडियो देखा, वो बोलता है कि इट्स ओके यू डोंट हैव टू बी अ मॉर्निंग पर्सन, बी कंसिस्टेंट, तुम दिन में 12 बजे रोज उठते हो तो तुम दिन में रोज 12 बजे उठो. नाउ व्हाट हैपेंस इज, एंड यू नो द वर्स्ट पार्ट, द वर्स्ट पार्ट इज पीपल कमेंटेड यस दिस इज, मतलब पीपल वेरी हैप्पी सीइंग दैट, बिकॉज नाउ यू फील दैट यू कैन गेट अप एट 12 o'clock इन द आफ्टरनून एवरी डे, और 11 o'clock और 10 o'clock और 8 o'clock कंसिस्टेंटली, एंड यू कैन बी वेरी सक्सेसफुल विद दैट. सो यू लाइक द पर्सन बिकॉज द पर्सन हु इज गिविंग यू दिस एडवाइस इज वेरी इजी फॉर यू टू फॉलो, यू वॉन्ट टू हियर दैट. कोई तुमको ये बोलेगा कि नहीं मेहनत करना पड़ेगा उससे ही होगा आगे, लाइक ये नहीं यार, जो शॉर्टकट बेच रहे हो उसके पास जाने का, बट इट डज नॉट वर्क दैट वे. बट दीज मोरॉन्स विल गेट पेड बिकॉज इफ यू लाइक दैम दे गेट पेड बिकॉज दे विल एंडोर्स वट एवर यू फील लाइक, वट एवर एनीबडी फील्स लाइक फॉर दैट मैटर, एंड यू विल फॉल फॉर दिस. एंड तुमको लगेगा यार इतने लोग कमेंट कर, इतने लोग खुश हो रहे तो सही होगा, बट एवरीबडी इज नॉट सक्सेसफुल. सक्सेसफुल हैज अगेन डिफरेंट कॉनोटेशंस एंड मीनिंग्स, बट एवरीबडी डज नॉट, मतलब आप आउटलायर होते जाओगे ना, वो सब इस स्टैट्स में सिखाऊंगा. मतलब जितना ज्यादा आप आगे जाओगे उतना नंबर ऑफ पीपल उस लेवल पे कम होंगे. सो इफ यू वॉन्ट टू गेट देयर एंड इफ एवरीबडी विल बी फॉलोइंग कि रोज 8 बजे उठने का है सुबह, हाँ आई एम नॉट सेइंग दैट यू यू हैव टू अगेन अंडरस्टैंड दैट द गेटिंग अप इन द मॉर्निंग, अगेन इंडिया बहुत सारा कुछ है, मतलब तुम लोगों को क्या क्या, मतलब इंडिया शुड नॉट बी वन टाइम जोन आइडियली, पूरा इंडिया का सबका एक ही टाइम जोन है राइट, बट इंडिया में तो आप यहाँ पे भी अगर 7 बजे है तो बॉम्बे में भी 7 बजे है, बट बॉम्बे का टाइम ऑफ सनराइज एंड कलकत्ता का टाइम ऑफ सनराइज इज गॉन बी डिफरेंट. सो देन यस, सो यू लुक एट, यू यू लुक एट द टाइम दैट यू हैव टू गेट अप विद रिस्पेक्ट टू द सनराइज का टाइम. सो आइडियली कुछ कुछ मैंने पढ़ा है कि इतना 1 आवर समथिंग पहले बिफोर द सनराइज यू शुड वेक अप, सो दैट बाय दिस टाइम ऑफ सनराइज यू आर वर्किंग, यू आर गेटिंग दोज रेज ऑफ द सन. So there's a lot of science behind it. And there are a lot of people who are killing that science by doing absolute rubbish. Matlab wo Bollywood layak log hain. Unko wahi jaane do, to better hota. But you follow that and you get very influenced by that. So anything that promotes complacency, ki nahi ye bhi bahut achha hai, tum achha karega. Nahi, aise nahi hota hai. Ragode ge nahi, tum aise 8 baje utho, Olympic medal jeet ke dikhao, nahi hoga. Matlab you have to understand the idea. सो देन पीपल से नो आई एम नॉट अ मॉर्निंग पर्सन, मेरा रात को ही दिमाग चलता है, तो मुल्लू नहीं है. यू रीड अटोमिक हैबिट्स, यू अंडरस्टैंड वॉट इज एन आइडेंटिटी थिंग. सो यू अंडरस्टैंड एंड यू लिसन एंड यू फॉलो फ्रॉम वॉट हैज बीन वेल रिसर्च्ड. मतलब आप एक इंसान जो पढ़ा है साइकोलॉजी और बायोलॉजी एंड रिसर्च और ही इज कंडक्टेड रिसर्च, आप उसका सुनोगे या रैंडमली, यू नो. So you have to understand that. So don't take incorrect advices. That's also a big problem. Correct your sleep cycle and all. And exam ke time pe bhi you have to correct your sleep cycle. So please don't fall for all this rubbish kind of nonsense that's on there. So anybody who promotes bad habits, complacency, etc., unfollow those kind of people. And if you want to be like everybody else and you're not having very high ambitions and all, then it's okay. Then I don't have anything to, you know, tell you in that case. बट इफ यू फील दैट ईजी वे आउट से ग्रेट कुछ होगा तो वो नहीं होने वाला है, दैट इज नॉट गोना हैपन. सो एनी वेज गेट बैक, गेटिंग बैक टू दिस क्वेश्चन, ठीक है, डिस्ट्रैक्ट हो जाता है. कैलकुलेट द पीवी एंड एफवी इफ आई रिसीव $1,000 एवरी ईयर फॉर 10 times स्टार्टिंग टूडे एंड 1500 5 times. अच्छा मैं ये बता रहा था 7%. सो अगर कुछ नहीं दिया, आई एम गोइंग टू बी अज्यूमिंग एनुअल कंपाउंडिंग. देर कुड बी अ क्वेश्चन और टू जहां पर सपोज एक ईएमआई का क्वेश्चन दिया है, ठीक है, ईएमआई मतलब मंथली इंस्टॉलमेंट है. अब उसमें बोल दिया कि रेट 6% है, तो कुछ एक क्वेश्चन में ऐसा भी होगा जहां पर ईएमआई दे रहा है तो वो ऑटोमेटिकली अज्यूम कर रहा है कि वो मंथली कंपाउंडिंग है. सो इवन द क्वेश्चन इज नॉट मेंशनिंग दैट, सो ये एक आध जगह ये थोड़ा सा एम्बिग्विटी हो सकता है. हाँ, बट ऐसा नहीं होगा कि क्वार्टरली. सी, ईएमआई इज अ वेरी बेसिक रेगुलर बैंकिंग टर्म दैट वी यूज. तो ईएमआई वाले में अगर बोल दिया मंथली नहीं बताया तो आप मंथली अज्यूम कर लियो, चलेगा. अगर खुद से बोला है कि नहीं एनुअल है तब तो फिर कन्वर्जन एंड ऑल विल वर्क ऑन दैट लेटर, राइट. अभी आई एम एक्सप्लेनिंग यू द कॉन्सेप्ट्स ओनली.
तो अगर ईएमआई मंथली, ईएमआई का क्वेश्चन है उसमें रेट दिया, मंथली नहीं लिखा तो मंथली कंपाउंडिंग कई क्वेश्चंस में अज्यूम्ड है, सो दैट्स ओके. इफ नथिंग इज मेंशन, वी नॉर्मली अज्यूम एनुअल कंपाउंडिंग. नथिंग इज मेंशन ओवर देयर, जानबूझ के आई लेफ्ट दैट. अगर ईएमआई का क्वेश्चन में नथिंग इज मेंशन, यू अज्यूम मंथली. बाकी क्वार्टरली, सेमी एनुअल, वो सब जो भी क्वेश्चन होगा वो मैं जैसे जैसे आएगा वी विल टेल यू. बट आई नॉर्मली वी विल अज्यूम एनुअल इन ऑल केसेस. ईएमआई में मंथली किया तो कर लिया. अभी व्हाट इज हैपनिंग एंड हाउ डू वी सॉल्व दिस क्वेश्चन? आई हैव टू ड्रॉ द टाइम लाइन एंड आई हैव टू बी वेरी एक्यूरेट विद द टाइम लाइन. आई एम गोइंग टू बी गेटिंग कैश फ्लोज नम. ये लाइंस मत काउंट करना अभी प्लीज, ठीक है? सो अभी अपने को क्या बात हुआ था? आई एम गोइंग टू बी रिसीविंग अ कैश फ्लो ऑफ 1000 स्टार्टिंग फ्रॉम टुडे. टुडे मतलब मेरे को आज से कैश फ्लो मिल रहा है एंड 10 टाइम्स मिल रहा है. जीरो से अगर 10 टाइम्स मिलेगा तो मेरा कैश फ्लो यहां पर आएगा 1000, करेक्ट? उसके बाद आई एम गेटिंग 1500 5 टाइम्स. 1500 अगर 10 से आएगा, 10 11 12 13 14, मतलब मेरा लास्ट कैश फ्लो यहां पे है. यहां कोई कैश फ्लो नहीं है. टेल मी इज इट ओके? नाउ आई नीड टू कैलकुलेट द प्रेजेंट वैल्यू एंड फ्यूचर वैल्यू ऑफ दिस कैश फ्लो स्ट्रीम. इसमें बेसिकली मैंने तुमको दो एन्युटी का क्वेश्चन डाल दिया एक में. द रेट इज 7%, ठीक है? अभी देयर आर मल्टीपल वेज ऑफ डूइंग इट, लेट्स ट्राई. और थोड़ा जल्दी जल्दी करेंगे अपने कैलकुलेटर पे. अब वी आर गोइंग टू बी स्पीडिंग अप. सो या तो तुम्हारे पास एक ऑप्शन है, तुम बीजीएन मोड करो, 9 एंटर करो, नहीं 10 एंटर करो, सॉरी बीजीएन मोड 10 एन एंटर करके यू कंप्यूट पीवी, यू विल गेट द आंसर हियर, दैट इज वन, करेक्ट? या फिर एंडिंग मोड करके एन इक्वल टू 10 करके कंप्यूट पीवी करोगे, एंडिंग मोड पे 10 कंप्यूट करोगे तो यहां आएगा आंसर. इसको कंपाउंड करना होगा इनटू 1.07, ये भी हो सकता है. या फिर एंडिंग मोड में एन इक्वल टू 9 किया तो ये 9 कैश फ्लोज, 1 to 9, इसका पीवी 0 पे आया ऑटोमेटिकली, एंडिंग मोड है, और प्लस ये 1000 कर दिया. सो आई कैन डू अ कंप्यूट पीवी एंड प्लस 1000. टेल मी 1 2 3 मेथड्स आई हैव गिवन यू एंड आई विल कैलकुलेट द आंसर. आंसर बताओ अभी कोई भी एक मेथड से बता दो घर पे, लेकिन यू शुड ट्राई ऑल द थ्री. पॉइंट 7515.23. एनीबडी एल्स गॉट द सेम आंसर? आया? ठीक है, एक आंसर करेक्ट है फिर. सो दिस मच आई गॉट. सो अभी दिस इज इक्विवेलेंट टू 7515.23. यहां पे एक ये बोलो या ये बोलो, एक ही बात है. 1000 10 टाइम्स फ्रॉम 0 to 9 का 10 बार का 1000 इज इक्वल टू 7515.23 एट टाइम 0. दिस इज क्लियर? अभी वो उसका पहले निकाल लेते हैं. अभी इसका जो है, इसमें जबरदस्ती का एंडिंग बिगिनिंग करके कोई पॉइंट ही नहीं है. इसका मैं सिंपली एंडिंग मोड पे जो आंसर निकालूंगा वो टाइम 9 पे ही आएगा ना. 10 से 14 का कैश फ्लो का अगर प्रेजेंट वैल्यू एंडिंग मोड पे, इसका बीजीएन मोड करके कोई फायदा ही नहीं है. यू अंडरस्टैंडिंग? इसमें व्हाट आई डू इज एन इक्वल टू 5, आई बाय वाई इज स्टिल 7, पीएमटी इज इक्वल टू 1500, कंप्यूट पीवी एंड आई एम गोइंग टू डू इट एंडिंग मोड. मैं बता रहा हूं क्यों बीजीएन नहीं करूंगा, पहले एंडिंग मोड पे आंसर दो. 6580.81. 6580 एंडिंग मोड, एंडिंग मोड कुछ डिवाइड इनटू नहीं करने का है, एंडिंग मोड पे सीधा सीधा आंसर दो. 6150.29. नाउ प्लीज अंडरस्टैंड, आई एम नॉट, आई एम कैलकुलेटिंग द आंसर ऑन एंडिंग मोड. आई एम नॉट डूइंग एनी इनटू 1+r और प्लस अलग से और एनीथिंग, नथिंग एट ऑल, प्लेन सिंपल ऑर्डिनरी एन्युइटी. तो ये जो 5 बार 1500 है फ्रॉम 10 11 12 13 14, इसका आंसर किस दिन आएगा? ये 6150 कब आएगा? 6150.29 विल बी एट टाइम 9. अगर 10 से कैश फ्लो है तो एंडिंग मोड में तो उसका पहला टर्म पे आंसर आता है ना. कैश फ्लो अगर 10 से स्टार्ट हो रहा है तो आंसर 9 पे आ रहा है. कैश फ्लो अगर 7 से स्टार्ट होता है तो आंसर 6 पे आता, करेक्ट एवरीबडी? अब ये 6150 को यहां ला करके जोड़ दो,
So my final answer is going to be 7 5, क्योंकि ये तो एम ही ठीक ही है, क्योंकि तो टाइम जीरो पे पहले से ही है, प्लस 6 1 5 0 टाइम नाइन पे था ना, 0 7 to the power 9. अब इसमें तुम बीजीएन का माथापच्ची करता तो 10 से डिस्काउंट करना पड़ता, तुम आंसर 10 पे निकालते, बीजीएन मोड यूज करते, 10 पे निकालते तो 10 टाइम्स डिस्काउंट करना पड़ता। व्हाई विल आई डू, मेरे को ये डिस्काउंट तो करना ही, इसको 9 टाइम्स डिस्काउंट करूँगा 10 पे, नो पॉइंट ऑफ यूजिंग अ बीजीएन मोड हियर। अंडरस्टूड एवरीवन? थोड़ा सा डिफिकल्ट सम दे दिया बट ठीक है, ये फाइनल आंसर है। व्हाट डिड आई आस्क यू? 7 to the power 9 ना, ये जो यहाँ पे दिस, ये 5 बार का 1500 इज इक्वल टू दिस मच ओवर हियर एंड दिस इज इक्वल टू हाउ मच ओवर हियर, टाइम जीरो पे ले आया वैल्यू, गॉट इट? दीज 10 टाइम्स का 1000 इज इक्वल टू 7515 टुडे, ये 5 बार का 1500 इज इक्वल टू 6150 ऑन टाइम 9, एट टाइम 9, तो टाइम 9 का वैल्यू है टाइम जीरो कितना, डिस्काउंट करो 9 टाइम से। तुमने एक एन्युइटी को एक लमसम में कन्वर्ट कर दिया ना बेसिकली, ये तो सिंगल कैश फ्लो वाला सम हो गया, फिर एन्युइटी को सिंगल कैश फ्लो बनाया, सिंगल कैश फ्लो को फिर पीवी निकाल लिया। बोलो, यू आर कंफ्यूज्ड? श्योर? हाँ बोल। 10860.58 आया और किसी का ये? ठीक है, परफेक्ट, ग्रेट। बोलो, क्लियर टिल हियर? इजी? सी इफ दिस ओके। हाँ, ये टाइम 9 पे, एग्जैक्ट 9 पे, 9 मतलब ना एंड ऑफ 9th ईयर होगा ना, 9th ईयर का एंड इज 9 पे, 9 6150 इज एट टाइम 9, टाइम 9 मतलब 9th ईयर का एंड, 8 मतलब 8th ईयर का एंड, 8 खत्म हुआ 9 शुरू होगा। बोलो, क्लियर?